conviction has been filed in this matter. Yes. Murad, I am there in custody since 19-6-2023. Yes. The incident is alleged to have taken place on 16-6-23. But initially, the case appears to be that the gunshot was fired and it was misfired. The gunshot was itself fired by the deceased, my lord. This appears to be the initial case of the prosecution. Subsequently, it has been converted. It also appears from the various statement that, assuming that this has been fired by me, then this was an accidental fire. Now, my lord, 16-6-2023 is the date of the incident. Who is deceased? Deceased Vedika Thakur. 16-6-23 को घटना होती है, 13 से 13-15 बचे के बीच। Objection is there. The incident takes place on 16-6-23. तो डॉक्यूमेंट तो आपने फाइल नहीं किया है ना? Yes sir. पेन ड्राइव नहीं, ये तो आपका 29595 है ना ऑब्जेक्शन। उसका डॉक्यूमेंट्स भी हैं। डॉक्यूमेंट तो कुछ नहीं है, डॉक्यूमेंट्स हैं सर। एक हमारी शिकायत डॉक्यूमेंट, हमारी शिकायत है ऑब्जेक्शन 1 एंड ऑब्जेक्शन 2, ऑब्जेक्शन 3 एंड पेन ड्राइव। तीन चीज, चार चीज हमने फाइल डॉक्यूमेंट। पेन ड्राइव में क्या है? हमारी थाने में कि हमारी एफआईआर नहीं लिखी जा रही, घटना के बाद में हम एफआईआर लिखाने जा रहे हैं वहां पे, हॉस्पिटल के बारे में उसका खुद का डाइंग डिक्लेरेशन जो वीडियोग्राफ। यू आर हैविंग इट? आई एम हैविंग इट। सो ओनली क्वेश्चन इज ऑफ प्रेजुडिस ऑफ एप्लीकेंट। आई डोंट हैव, आई डोंट हैव, बट बिकॉज द आर्गुमेंट्स बिगन एंड लेटर ऑन इट इज सेड, दैट वाज द रीजन आई जस्ट पॉइंटेड आउट एट द इनिशियल। यस जंक्शन। यस मतलब द इंसिडेंट हैड टेकन प्लेस ऑन 16-6-23 between 13 and 13:15. Yes. The deceased passes away on 26-6-23. Yes. Immediately after the incident, the deceased is taken to the Star Hospital by the applicant himself. Yes. And thereafter to Metro Hospital. The applicant is all along there, my lord. Yes. The first question is, if I was really intending that she should be killed, I would not have taken her to the hospital. You took her to hospital. Yes. This is the admitted situation. There is no quarrel about that. Yes. Now, my lord, initially when the FIR was registered, that was registered for the offense punishable under section 308, 338, 201, and 25 and 27 of the Arms Act. 308 clearly goes to indicate, my lord, because what the initial, and I filed a copy of the pen drive also containing the statement of the CSP at the first instance, where she is saying that it was a fire which took place on account of Vedika itself, my lord. I'll come down to that. कि वेदिका से ही फायर हो गए। अच्छा। ऐसा उनका बयान आ रहा कि उनका, उन्होंने अभी बताया, फॉर्मल बयान हमको लेना है, उन्होंने अभी बताया है कि उससे ही फायर हो गई है। देयर इज नो इंटेंशन, नो एनिमिटी इज देयर, एवरीवन इज सेइंग द सेम थिंग। आई विल रिफर टू द डॉक्यूमेंट्स माय लॉर्ड व्हिच आर देयर। हु इज वेदिका ठाकुर? वेदिका ठाकुर इज द डिसीज्ड। नो, शी इज, हाउ शी इज लिंक्ड विद यू? शी वाज अ फ्रेंड ऑफ माइन। यस। नो एलिगेशन दैट एनी Such relations were there, nothing there. She came down to my office, my lord. A pistol was lying on the table. She asked why it is kept. She I told her, no, she's not, it is not in a working condition. It appears that she took up that pistol and got fired. And this is clear from the statement of the CSP at the first instance. I filed a copy of the pen drive, which was floated in the media also, my lord. Yes. I'll refer to some of the documents, my lord. The first is the FIR, which is deceased ka koi statement hai? सर, उसके तीन स्टेटमेंट रहेंगे, एक देहाती नालची उसी के आधार पर लिखी गई है, उसके बाद 161 का बयान है, एक डैंग डिक्लेरेशन, क्योंकि 26 तारीख को मरी है, 16 तारीख की। आपका जो सबसे फेवरेबल है वो पढ़ दीजिए। तीनों एक से ही हैं सर, एक से ही हैं। तीनों के पढ़ने से ये लगता है कि इट वाज अ मिसफायर, इट वाज नॉट इन अ गुड कंडीशन। प्लीज रीड इट। मैं आल रीड इट सर। आई फर्स्ट रेफर टू देहाती नालची सर। यस, कोई भी एक पढ़ दीजिए, ओनली वन। पेज 53 सर। यस, part of annexure A2 sir. Yes, at page 53 sir, first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh line, Priyansh mujhse bola, bol raha tha
कि पिस्टल खराब है और नहीं चलती है। फिर उसने मेरे पैर की तरफ पिस्टल करके लोड करके चला दिया, जिससे मेरे पेट के पास गोली लगी। पेट के पास लोड करके चला दिया, उसको ऊपर से देख लेंगे। मैं नेपियर टाउन जबलपुर में रहती हूँ, एमबीए की पढ़ाई कर रही हूँ। प्रियांश विश्वकर्मा को 2.5 साल से जानती हूँ, मेरी दोस्ती है। दिनांक 16/6/2023 को लगभग 1 बजे मैं प्रियांश विश्वकर्मा के ऑफिस अपने मोबाइल बेचने के लिए गई थी। प्रियांश ऑफिस में था, उसके टेबल में एक पिस्टल रखी थी, तो मैं सोफे में बैठ गई। प्रियांश मुझसे बता रहा था कि पिस्टल खराब है और नहीं चलती है। फिर उसने मेरे पैर की तरफ, इट इज पैर ओनली, पैर की तरफ पिस्टल करके लोड करके चला दिया, जिससे मेरे पेट के पास लग गए। बेसिकली इट वॉज अ मिसफायर, दैट्स ऑल मैटर व्हाट इज कमिंग आउट फ्रॉम हियर। देन द नेक्स्ट डॉक्यूमेंट इज पैर पे चलाया तो पेट पे कैसे लगा? वो सर पिस्टल खराब थी, उसने कहा ही ना पिस्टल खराब है, वो खुद ही कह रही है। ये मैं फिर से पढ़ देता हूँ सर। प्रियांश मुझसे बता रहा था कि पिस्टल खराब है और नहीं चलती है। Probably it appears that he was trying to show that this is not in a working condition and he loaded the pistol. It is not working. फिर उसने मेरे पैर की तरफ पिस्टल करके लोड करके एंड देन देयर आर पेन ड्राइव्स व्हिच हैव बीन फाइल्ड बाय मी मालोड। इट इज लाइक व्हाट आई इनवाइट योर लॉचर्स टू अ डॉक्यूमेंट व्हिच इज देयर। यस इफ लॉचर्स आर काइंड एनफ टू काइंडली सी टू द स्पॉट मैप व्हिच हैज बीन प्रिपेयर्ड। यस अकॉर्डिंग टू द पुलिस नो बिकॉज डिसीज हरसेल्फ इज सेइंग कि मेरे पांव की तरफ चला दिया एंड गोली तो उसको छाती में लगी। So it may be recoil or no? It is not a recoil. It's a direct shot. Kindly see, it's a direct shot. कितनी दूर से? It is there, sir. Kindly see to this, sir. Sir, वो disease खुद ही कह रही है कि पांव की तरफ point out किया। मैं आपकी मानता हूँ, sir. ये बात अब ये कब हुआ? हो सकता है झटका ज़्यादा लगने से ऊपर हो गया। Sir, मेरा निवेदन 2 मिनट का। 16/6/2023 की घटना है, 13:15 पे। Yes. मैं भी kind of to kindly note. Yes. For the whole of 16th, this girl in an injured condition was made to move at various places from one hospital to another hospital to the third hospital, trying to suppress the matter. पहला statement इनका क्या है? That would be there कि वहाँ पे पहले अस्पताल में लेके गए, सबसे पहले लेके स्टार सिटी में, वहाँ बोलते हैं कि ये लड़की, इनने statement वहाँ पे दिया कि ये लड़की, वहाँ पे बताना कि लड़की गिर गई और कांच लग गया। No, that is natural. अगर गलती से भी लग गया है तो आदमी अपने को बचाने की कोशिश सर, करता है। मैं आपकी वाली बात मानता हूं। अब मैं निवेदन करूंगा इसमें, इफ लॉचर द काइंड हैव टू काइंडली कम डाउन टू द डॉक्यूमेंट व्हिच इज देयर। पुलिस घटना स्थल पे 4 शॉट पाती कमरे में। व्हेन शी वाज एडमिटेड, शी इज एडमिटेड 16 इमीडिएटली शी वाज टेकन। इंसिडेंट 1 बजे का है, 1:15 का इंसिडेंट है सर। हां, एडमिट कब हुई? भर्ती हुई है शाम को 7:36 पे। 7:36 पे 16 तारीख को। एंड डेट ऑफ सेम डे ऑफ द इंसिडेंट एंड डेट ऑफ यू आर सेइंग दैट देयर वर 4 शॉट्स। यस सर। डॉक्टर जो पुलिस ने वाला एफएसएल यूनिट ने जो किया घटना स्थल प्रियांश विश्वकर्मा का ऑफिस निरीक्षण किया गया, एफएसएल विशेषज्ञ से कराया गया, जहां गोली के निशान, गोली 4 गोली के निशान दीवार पे पाए गए, जैसे वैटमैन पेपर से स्क्रैप करके लिया गया, चारों होल पर वॉलपेपर कटिंग जब्त किया गया, घटना स्थल पे काले रंग के लेडी सैंडल्स वन से मिला। इट इज नॉट 1 शॉट विच हैज बीन फायर्ड। और ये कब के हैं ये 4 शॉट? ये इसकी रिपोर्ट अभी इनके एफएसएल यूनिट के पास भेजी गई है। ये एफएसएल रिपोर्ट, बैलिस्टिक दोनों की रिपोर्ट अभी आई नहीं। कितनी दूर से चला था, चमड़ी भी निकल के, दैट रिपोर्ट हैज येट नॉट कम। ये 4 शॉट्स सर, ये पुराने कभी के हैंगे, ये अभी के नहीं है। सिंगल शॉट का केस हैगा सर, ये वही कह रही लड़की कह रही, कोई 2 शॉट नहीं हुए, 3 नहीं हुए, 4 नहीं हुए। दिस नॉट द केस ऑफ द प्रोसिक्यूशन आल्सो, दैट इज हर डाइंग डिक्लेरेशन। हर डाइंग डिक्लेरेशन इज देयर सर, नो रीजन टू डिसबिलीव इट। आई ऑफ द आई विटनेस आल्सो सर, एक आई विटनेस है जो बोलन के बीच में लड़ाई हुई। अभिषेक मेरा निवेदन है सर, क्या बोल रहा है? और ये अभिषेक झारिया कोई और आदमी नहीं है, आप ही का कर्मचारी है, आपका कर्मचारी है। क्या कहता है? ये कहता है मैं दुर्गा नगर सोनसो रहता हूँ, वर्तमान में धनवंतरी नगर में
लीला ग्रुप्स ऑफ बिल्डर्स ऑफिस में काम कर रहे थे, दिनांक 16/6/23 के रोज सुबह 10 बजे ऑफिस खोला, ऑफिस सब बैठ गया, दोपहर करीब 12-1 बजे वेदिका ठाकुर आए, फिर उसके बाद प्रियांश विश्वकर्मा आया और दोनों ने पानी पीने का, कुछ देर बाद उसके चाय लेकर गया, प्रियांश विश्वकर्मा वेदिका दोनों अकेले ही ऑफिस में थे। जब मैं चाय लेकर वापस आया तो प्रियांश और वेदिका आपस में लड़ झड़ कर रहे थे और लड़ते लड़ते हुए प्रियांश विश्वकर्मा ने वेदिका को गोली मार दी, फिर प्रियांश विश्वकर्मा और एक भैया थे जो वेदिका को लेके गए। ये तो उस कमरे में इनका इनका खुद का कर्मचारी है। और ये जो स्टेटमेंट आया सर, ये तो इस महिला को डिसीज का इलाज नहीं हो रहा था, इलाज नहीं करवा रहे थे, एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल, और वहां पे आप देखेंगे एक अस्पताल में उस अस्पताल वहां पे उनके पास में कोई फैसिलिटी नहीं है, दैट इज स्टार सिटी, स्टार सिटी से दूसरे अस्पताल लेके गए। ये भी हो सकता है हॉस्पिटल ने ना लिया बिकॉज इट इज अ केस ऑफ, नो दे डिड नॉट टेल, उन्होंने वो छुपाने की कोशिश की, दैट्स अ केस ऑफ एमएलसी के संदर्भ में उन्होंने बताया कि वहां पे अस्पताल में जाके बोलते हैं कि इसके संदर्भ में, और इनको सब पता चल गया, इनके पेरेंट्स को खबर नहीं की, इनके एक दोस्त को बुला लेते हैं इनके पेरेंट्स के संदर्भ में, इनके पेरेंट्स के बारे में, ये शरण ठाकुर के, और इनने फिर मैं लाइसेंस गन नहीं है ऑफ अस्पताल में सेटिंग करके अस्पताल चालू करवा लिया हूँ, मेरी गोटेगांव में बात हो गई है, मैं अस्पताल में ऐसा शो करूँगा कि मैं गोटेगांव में था, वेदिका मेरे साथ गोटेगांव गई थी, वहाँ रास्ते में गन मिली, जो रास्ते में चल गई उसे लग गई, मैंने अपने सारे फुटेज डिलीट कर दिया हूँ जिससे वेदिका ना फरे, इस इलाज चालू करवा रहे हैं, किसी को मत बताओ। यू हैव टू आंसर अबाउट अभिषेक ठाकुर, अभिषेक ठाकुर स्टेटमेंट हैज बीन रिकॉर्डेड इन 14/7/16/6 इज द डेट ऑफ द इंसिडेंट, 14/7/23 स्टेटमेंट्स हैव बीन रिकॉर्डेड, ही हैज मेड अ कंप्लेंट टू द एसपी आल्सो सेइंग दिस कि माय स्टेटमेंट हैव बीन रॉन्गली रिकॉर्डेड, आई नेवर गिव दिस स्टेटमेंट्स व्हिच आर पार्ट ऑफ द चार्ट, अभिषेक झारिया, एंड हिज स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट इज 16/6 इज द डेट ऑफ द इंसिडेंट, 14/7 द स्टेटमेंट्स हैव बीन रिकॉर्डेड, इट इज नॉट द केस ऑफ द प्रोसिक्यूशन दैट अभिषेक झारिया वेंट अवे, ही वाज एब्सेंटिंग, ही वाज नॉट फाउंड, ये अभिषेक झारिया की कंप्लेंट है,16/7 की घटना है, देख लीजिए इन्होंने कोई कंप्लेंट करी है क्या कि स्टेटमेंट कर, ये उसका तो उसका अंदर 164 स्टेटमेंट हुआ है सर, मैचेड क्या स्टेटमेंट हुआ उसका, तो 161 एंड 164 आल्सो, आपका 161 हो सकता है, एक ही दिन दोनों स्टेटमेंट हुए होंगे, हां तो मैचेड का आपके मैचेड क्या जगह से पहुंच जाएगा स्टेटमेंट देने को, 16/6 to 14/7 एक महीना पूरा निकल जाता है, इट इज नॉट द केस ऑफ द प्रोसिक्यूशन ऑल्सो दैट अभिषेक झारिया वॉज नॉट फाउंड, ही वॉज एब्सकॉन्डिंग, ही हैड रन अवे, ही वॉज आउट ऑफ टाउन, दिस इज ऑल्सो नॉट द केस ऑफ द प्रोसिक्यूशन, देयर वॉज नो रीजन वाई द पुलिस डिड नॉट रिकॉर्ड द स्टेटमेंट फॉर फुल वन मंथ, एंड इट इज द केस ऑफ एक्सीडेंटल फायर सर, वो तीनों और सर एक पेन ड्राइव आप देख लेंगे जो मैंने फाइल करी, उसका ट्रांसक्रिप्शन मैंने लगाया, अनिक्षर A3 इज द कॉपी ऑफ दैट, एंड आई फाइल्ड द कंप्लीट ट्रांसक्रिप्शन, दैट इज अनिक्षर A3 इज द पेन ड्राइव एंड A4 इज द ट्रांसक्रिप्शन एट पेज 182, यस A3 इज द पेन ड्राइव सर, पेज 182 में गाइडिंग सीन, जो पेनड्राइव के अंदर है उसी को हमने सर, ये भुवनेश्वरी ठाकुर है, ये वेदिका की मौसी है, हम ही ने फोन करके वेदिका ठाकुर की मौसी इसको बुलाया और वेदिका ठाकुर के ब्रदर को बुलाया शैलेंद्र को, जिनकी तरफ से ऑब्जेक्शन है, शैलेंद्र का बयान भी मैं पढ़ दूंगा कि शैलेंद्र ने ये कहा कि वेदिका ने क्या बताया उसको, आई रीड आउट द स्टेटमेंट ऑफ शैलेंद्र आल्सो हु इज द ऑब्जेक्टर ओवर हियर, बट लेट मी जस्ट रेफर टू द पेनड्राइव स्टेटमेंट ऑफ भुवनेश्वरी ठाकुर, शी वॉज कॉल्ड बाय मी ओनली, शी सेज प्रियांश विश्वकर्मा जो मृतिका वेदिका ठाकुर बहुत अच्छे फ्रेंड है, द्वारा मुझे करीब 2 बजे फोन आया कि वेदिका की तबीयत खराब है, जब मैं वहां पहुंची तब उन्होंने मुझे बताया उसे गोली लगी है जो कि खुद वेदिका ठाकुर से चली है, नाउ मे बी दिस स्टेटमेंट ऑफ वेदिका मे नॉट बी करेक्ट, शी वांटेड टू सेव प्रॉब्ली द एप्लीकेंट एंड देयरफॉर शी टुक इट अपॉन हर, इट माइट बी, बट इट इज अ केस ऑफ एक्सीडेंटल फायर, ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, मुझे करीब 2 बजे सेकेंड लाइन में आप देखेंगे प्रियांश विश्वकर्मा जो मृतिका वेदिका ठाकुर के बहुत अच्छे फ्रेंड है, द्वारा मुझे करीब 2 बजे 1:15 के बीच का इंसिडेंट है, 2 बजे फोन करके खुद ही करिए, द्वारा मुझे करीब 2 बजे फोन आया कि वेदिका ठाकुर की तबीयत खराब है, आई माई सेल्फ गिव अ कॉल टू द मौसी ऑफ वेदिका,
जब मैं वहां पहुंची तब उन्होंने मुझे बताया कि उसे गोली लगी है जो कि खुद वेदिका ठाकुर से चली है। दिस स्टेटमेंट माइट बी बाय वेदिका ठाकुर टू सेव मी माय लॉट बिकॉज़ वी आर वेरी गुड फ्रेंड्स। नथिंग नो मैलिशियस एक्ट हैज बीन अलीज्ड बाय वेदिका ठाकुर एनीवे। चलिए ऐसा उन्होंने बताया। तभी से हम उन्हें हॉस्पिटल और MRI कराने के लिए लेकर गए। पहले स्टार हॉस्पिटल लेकर गए, उसके बाद MRI कराने ले गए। फिर हम यहाँ से वहाँ हॉस्पिटल, जब मैंने घर वालों को कॉल किया, इसके बाद वो लोग मुझे यहाँ पे सब, मतलब पेशेंट और सब लोग, यह वजह तो ऐसा कुछ समझ नहीं आ रही है। उससे पूछा गया कि क्या वजह है, तो शी सेज कि मुझे समझ नहीं आ रही क्या वजह है, क्योंकि मुझे ऐसा कुछ तो नहीं था कि कोई दुश्मनी थी, मुझे ऐसा कुछ तो नहीं हुआ। वो शायद बीजेपी नेता हैं और तो मैं कुछ नहीं जानती। वे वेदिका ठाकुर के फ्रेंड हैं। जब उनको गोली लग चुकी थी, मुझे उसके बाद मुझे फ़ोन आया था कि वेदिका की तबीयत खराब हो गई है, आप आ जाओ। वेदिका अभी MBA स्टूडेंट है, गोली उसके अंडर आर्म्स के नीचे लगी है। वेदिका निपे टाउन में रहती है, मैं उसकी मौसी लगती हूँ। देन द नेक्स्ट स्टेटमेंट इज ऑफ CSP प्रतिष्ठा, शी द CSP ओवर देयर। इसमें दिस इज रिपोर्टेड टू द मीडिया एंड दिस पेन ड्राइव पार्ट ऑफ द चार्ज शीट, दिस इज पार्ट व्हाटएवर इज जस्ट नॉट लेट मी कंप्लीट कर लीजिए प्लीज कर लीजिए। इसमें हम लोग लड़की से बात कर रहे हैं, द CSP सेम, हम लोग लड़की से बात कर रहे हैं। लड़की कल बयान देने की स्थिति में नहीं थी, परंतु आज वो बयान दे रही है। बयान के लिए हमारे यहाँ के अधिकारी कर्मचारी गए हैं। इसी के साथ जो आरोपी है उसे ढूंढने का प्रयास किया गया है। 19 ही हिमसेल्फ सरेंडर, आई ऑल्सो फाइल्ड अ पेन ड्राइव व्हिच ही हैज मेड दैट वीडियो व्हिच ही हैज मेड दैट ही वाज नेवर एब्सकॉन्डिंग और 19 ही हिमसेल्फ गोज टू द पुलिस एंड सरेंडर्स। प्रयास किया गया जिसमें जो सुगाताला है नरसिंहपुर में, वहाँ चेकिंग लगाई थी, परंतु वहां से गाड़ी छोड़कर भाग गया। अभी गाड़ी हमारे कब्जे में है, आरोपी अभी फरार है, उसे अभी ढूंढने का प्रयास किया जा रहा है। एक्चुअली जब तक बयान नहीं होंगे लड़की के, तब तक हम लोग क्लियर नहीं कर सकते। अभी हमें भी नहीं पता है, क्योंकि लड़की ये कह रही है, फॉर्मल स्टेटमेंट्स वर नॉट रिकॉर्डेड बट शी वाज सेइंग, क्योंकि लड़की ये कह रही है कि उसके खुद के हाथ से गोली चली है। मे बी दिस वॉज बिकॉज वी आर वेरी गुड फ्रेंड्स, वेदिका never wanted to implicate me and therefore she took the blame upon herself ki uske haath se chali, but it was a case of accidental fire. Then the next statement which is there is mother of Vedika, what she is saying, my lord, may just see last four lines. Yes. Aur thodi laparwahi metro hospital mein bhi hui hai. 5 din tak unko jo operation unko pehle din karna tha unhone 5 din baad kiya hai. जो पॉइजन उसके पूरे फैल चुका है, न्याय मिलना चाहिए, बेटी को निष्पक्ष होना चाहिए। नाउ आई आल्सो रेफर टू द स्टेटमेंट ऑफ द ब्रदर व्हिच इज देयर एंड हु इज ऑब्जेक्टिंग ओवर हियर, दैट इज एट पेज 110 मालो। दिस पार्ट ऑफ Well, got it at page 110. That is A4. A2, Malu. Part of an A2. A2, yes. Charge sheet has been filed, Malu. Last four lines. वेदिका ने दिनांक 17/6 को सुबह 6-7 बजे के बीच में बताई कि गोली प्रियांश के हाथ से लगी है। मैं उसके ऑफिस पैसे के काम से गई थी, जहां पर सोफे में बैठी थी। वहां पर प्रियांश के टेबल पर पिस्टल रखी थी, जिसे प्रियांश बताया कि पिस्टल चलती नहीं है, खराब है। फिर वे लोड कर वेदिका मोबाइल देख रही थी, अचानक से चली तो गोली वेदिका को लग गई। इट वाज अ केस ऑफ एक्सीडेंटल फायर, मतलब इट वाज नॉट इंटेंशनल। वेदिका देख रही थी? नहीं जी, वेदिका मोबाइल देख रही थी। वेदिका मोबाइल देख रही थी। तो मतलब वन थिंग इज क्लियरली इमर्ज एंड इनिशियली आल्सो ऑन द बेस ऑफ द दयाती नालची द फायर वाज रिकॉर्डेड अंडर 308 नॉट इवन फॉर 307। दिस क्लियरली शोड माय लॉर्ड दैट आई नेवर इंटेंडेड, अज्यूमिंग दैट द स्टोरी दैट द she has died, there is no quarrel about this, my lord, that she died on account of the shot. But then whether it was intentionally fired or not, this is the question. In the first statement, in all these statements, she says kharab thi, table par rakhi hui thi, main tab jab maine pucha to usne load karke dikhaya, pairon ki taraf se usne aim kara aur wo chal gayi. So this is in fact the case, my lord. And Shailen, who is objecting over here, my lord, he himself gave this statement which I read out at page 110, my lord. Immediately uski mausi ko call kara, do logon ko call kara, dono log wahan par aaye. और इस ये शैलेंद्र ठाकुर का स्टेटमेंट था। एंड हॉस्पिटल वाज टेकन, वी आई वाज द पर्सन हु टुक हर टू द हॉस्पिटल
देन टू द सेकंड हॉस्पिटल आल्सो, दिस इज द टोटल केस मालोट, एमआरआई के लिए लेके गए, ये सब बातें आएंगे. यस, सो व्हाट आई से मालोट दैट दिस इज नॉट अ केस व्हेयर 32 वुड बी अट्रैक्टेड मालोट. Yes. And he is there in custody. Charge sheet has been filed tomorrow. What will emerge from the trial, Malod, we do not know. And the person who is objecting this statement, I read out. Yes. That was Malod. A girl, aged about 24 years, 26 years, who is resident of Nepe town, goes to Vijayanagar. The version aaya hai paise lene ke liye. ये जितने भी स्टेटमेंट्स आपके समक्ष पढ़े जा रहे हैं सर, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इफ लॉर्ड चित्रा काइंड हैव टू काइंडली सी टू दिस पेन ड्राइव, द एफआईआर वाज नॉट गॉट रिकॉर्डेड बिकॉज ऑफ द इन्फ्लुएंस व्हिच वाज बीइंग प्रेस्ड अपॉन बिकॉज ऑफ द पॉलिटिकल पेट्रोनेज दिस जेंटलमैन हैज. लॉर्ड चित्रा, द इंसिडेंट इज सेड टू हैव टेकन प्लेस ऑन 16/6/23 एट 13:15 आवर्स. लॉर्ड चित्रा मे बी काइंड हैव टू काइंडली मूव. Yes. The FIR has been recorded with the Dehati knowledge itself, जिसको आप बोलते हैं. पुलिस को खबर मिल गई कि गोली लग गई. That is the cognizable offense has happened. Whether it's accident, what my learned friend says, or whether it is the FIR ought to have been recorded that there has been a shot which has been fired. No, no FIR for next 24 hours. The FIR came to be recorded by way of Dehati knowledge on 17/5/2023 at 13:30 बजे. Now this is because of the pressure and the political patronage this gentleman was having in the morning of 16 tarikh ko sab kuch ho gaya. 17 tarikh ki savere iske ghar ke log jaate hain thane mein report karane ke liye. Thane mein aap lawyer would be kind enough to kindly see my learned friend is using the media. This is a report which is there. Yahan par thane ke andar khade ho ke bole ki sahab hamari FIR likho, FIR nahi likhi ja rahi. Anybody going to the police station making a report about it, it is the duty of the police to get an FIR recorded. The FIR is not recorded. There, this is, if Lordship permits me, I can play it down. It is there, where these people are shouting over there. Who was the police officer there? Malo, the Lordship can see. Lordship can see it over yeah, there. Kya naam hai uska? सर नहीं चला उसमें देख रहे हैं पुलिस ऑफिसर्स उसमें सब पुलिस थाने के अंदर जाके इन लोग थाने में शिकायत कर रहे हैं. लाइफ कुड हैव बीन सेव्ड. Then, उसी टाइम आप सर, मैं निवेदन कर रहा हूँ उसके आगे. यहाँ खत्म नहीं होता है. आपने बोला हम इसको उस अस्पताल में लेके गए. हम उस अस्पताल में जहाँ लेके गए उसके संदर्भ में लॉर्डशिप में भी काइंड टू काइंडली सी द स्टेटमेंट ऑफ डॉक्टर अमित खरे. उनके अस्पताल में तो कुछ था ही नहीं जिस अस्पताल में आप लेके गए. ये थे साहब सर, मैं ये है डॉक्टर अमित खरे का स्टेटमेंट. मैं उपरोक्त पते पर रहता हूँ, स्मार्ट सिटी का संचालक हूँ. मैं बी ए एम एस की डिग्री करके रखा हूँ. बी ए एम एस डॉक्टर के यहाँ पे आप लेके गए. रीवा बी एम एस की डिग्री से मैं 2017 में अस्पताल प्रशासन के नियमानुसार कलेक्टर गाइडलाइंस में खोला मेरे अस्पताल में दो परीक्षित डॉक्टर सचिन नामदेव ड्यूटी डॉक्टर बी एम एस एवं डॉक्टर नीलकमल सोहाने 10 स्टाफ नर्सिंग 16/6/23 को करीब 1 बजे प्रियांश विश्वकर्मा का फोन आया और उसने बोला कि इमरजेंसी है. मेरी दोस्त बाथरूम में गिर गई है, ब्रेस्ट में चोट लगी है. तो मैंने बोला हमारे अस्पताल लेके आओ. फिर लगभग 1 बजे प्रियांश अपने दोस्त को काले रंग की स्कॉर्पियो गाड़ी अस्पताल लेकर आया. फिर मेरे पास प्रियांश ने फोन किया, मेरे को बोला कि इलाज करवाओ. तो मैंने स्टार्ट नाउ काइंडली सी मतलब दी कॉम्पिटेंस जहाँ पे आप लेके गए क्योंकि बिकॉज दे वॉन्टेड टू सप्रेस द होल इंसिडेंट. स्टाफ ड्रेसिंग करें. प्रियांश ने मुझसे बोला कि बाथरूम में गिरने से चोट आई है, इसलिए कोई फॉर्म नहीं भरा गया था. दवाइयां अस्पताल से ही दी गई. करीब 1:30 बजे मैं अस्पताल पहुंचा तो मैंने वेदिका को देखा और उससे बात की तो उसने बताया कांच लगी, कोई दर्द नहीं होना बताया. लगभग 2 बजे पैरों में दर्द बताया और अस्पताल की एक्सरे मशीन खराब होने से हमारे एक्सरे मशीन शो नहीं हो रहा था, जिसमें हमने सुपरा डायग्नोस्टिक भेजा एवं एमआरआई एक्सरे करा के वापस आया. प्रियांश ने बोला आपके यहाँ सर्जन नहीं आ रहे, हम समर्थ अस्पताल लेकर जा रहे हैं. हमने प्रियांश पूजा उसके साथ एक्सरे लेके गए थे, दूसरे अस्पताल में लेके गए. प्रियांश ने मुझे कुछ नहीं बताया, ना ही कोई रिपोर्ट दिखाया. मुझे पता नहीं कि वेदिका को गोली लगी. रात करीब 9:10 बजे न्यूज में देखा वेदिका को गोली लग गई. दिस इज द हॉस्पिटल वेयर शी वाज टेकन. देन दे टेक हर टू द अनदर हॉस्पिटल. अब ये ओटी अटेंडेंट वो बोलते हैं वहाँ पे कौन है ओटी अटेंडेंट साहब के वहाँ पे. एज अ मैटर ऑफ फैक्ट इफ शी वाज टेकन टू द हॉस्पिटल एंड दे से इट वाज अ केस ऑफ एक्सीडेंट एंड वी हैड फुल सिंपैथीज फॉर द गर्ल. दे ओनर्स वाज घटना गड़िया में हो रही है.
they could have taken her to medical college. It was only this intention that she was kept in this particular hospital. कि यहाँ पे something happened, she died, nothing would be there, there's no nothing reported over there. Then lodge, then she is taken to another hospital, Life Medicity. वहाँ पे training nursing training nurses के पास में उनको रखे, वहाँ पे भी नहीं बताया कि इसको कांच लग गया, वहाँ कांच लग गया. अब आप kindly consider the condition of a woman, girl who has been shot from here. From the chest, आम के नीचे गोली लगी. आप बोलते हैं पैर पे गोली हमने चलाई, गोली आम के नीचे कहां से लग जाएगी सर? अब दूसरी ये तो ना, काइंडली कंसीडर द मेंटालिटी ऑफ अ मैन. पुलिस जब इनका केबिन चेक करती है, उस केबिन में चार शॉट, लॉट से पूछ लिया क्वेश्चन कब के हैं, बट काइंडली कंसीडर कि वहां पे गोली के शॉट्स पाए जा रहे हैं ऑफिस में. काइंडली कंसीडर द नेचर एंड द कैरेक्टर ऑफ दिस जेंटलमैन कि जो अपने ऑफिस में बैठे गोली पे गोली चला रहे हैं आपके. ये तो पुलिस ने ही जांच में एफएसएल टीम ने पाया. इट इज नॉट दैट सिंपल. दिस मैन इज फुल्ली कन्वर्सेंट विद द गन एंड द गन हैज नॉट बीन फाउंड दैट उसमें कोई एक्सीडेंटली चल सकती. इट्स अ पिस्टल. इफ लॉट शुड सीज टू द पिक्चर ऑफ दैट पर्टिकुलर गन व्हिच हैज बीन सीज्ड ओवर देयर, दे हैव मेड अ पिक्चर दैट हैज बीन फाइल्ड अलोंग विद द चार्ज शीट. इफ दैट इज सीन मालोच, इट्स अ नॉट अ गन जो जिसमें मिस फायर हो सकता है, कुछ हो सकता है, उसमें पीछे प्रेशर लगेगा. दिस इज द गन. It's not a katta. And then this is suppressed. And इसके ऊपर से आप बोलते हैं कि आपके ऑफिस में चार जगह शॉट्स पाए गए ऑफिस के अंदर. This is the report given by the पूरी FSL team which goes over there. Then मालच, अब ये वहां गए तो इनने जो दूसरे को बुलाया घर के, आपको पता चल गया हमारी लड़की को गोली लग गई. What was your first and foremost? आपने अस्पताल ले गए जिस अस्पताल में कुछ नहीं. Then this girl is begging for life. Even the applicants are begging कि हमारी लड़की का इलाज कराओ. ये आपको स्टेटमेंट मिलेंगे सर, इसमें स्टेटमेंट है मदर का कि हमारी लड़की का इलाज कराओ. फिर इन लोग जाते हैं थाने में रिपोर्ट करने के लिए. दैट इज व्हाई दिस जो लड़की ने अपनी माँ को स्टेटमेंट दिया. लड़की के माँ का स्टेटमेंट देखें सर, दैट इज एन ओरल डाइन डिक्लेरेशन. ऑल दिस इज मैनिपुलेटेड फॉर 24 आवर्स अ डे. एवरीथिंग हैज बीन मैनिपुलेटेड. It is not that immediately this version has come down from the mouth. The girl was begging for a life. Kindly consider. और मेट्रो कब पहुंचते हैं सर? घटना 13 बजे की है. आप एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल, दूसरे अस्पताल से आप उसको गाड़ी में डाल के काइंडली कंसीडर उस के अंदर कितना पेन होगा उस लड़की में. दैट शी हैज सस्टेन्ड अ गनशॉट व्हिच हैज गॉन थ्रू एंड थ्रू और जाके आपकी स्पाइनल कॉर्ड में अटक जाती गन वो गोली. एंड देन 7:30 रात को जब सब जगह आपने देखे अब कुछ नहीं हो सकता तो अब आप मेट्रो अस्पताल में लेके जाते हैं एट 7:30 इन द नाइट. From 1:30 to 7:30 in the night, this girl is just on the roads, roaming from one place to another place. My lord, the basic thing is somebody sustained a gunshot injury. The person is not required to, is not supposed to move. The girl is made to move. वो गाड़ी लेके आए दूसरे उस अस्पताल जहाँ पे पूछने पर आप दूसरे अस्पताल में ले जा रहे हैं वहाँ बोलते हैं इसका MRI कराया और MRI कराया तो आपने डॉक्टर को MRI नहीं दिखाया. वहाँ से लेके भाग गया दूसरी जगह पहुँचे दूसरे अस्पताल, वहाँ पे कुछ नहीं हुआ. फिर अल्टीमेटली जब कुछ जब इन लोगों ने चिल्लाना इनके घर के लोगों ने चिल्लाना चालू कर दिया तो ये मजबूरी में उसको मेट्रो अस्पताल लेके गए. इट्स नॉट अ केस मालोट व्हाट इज बीइंग पोर्ट्रेड. दिस गर्ल गेव अ स्टेटमेंट बिकॉज देयर वाज नो ट्रीटमेंट बीइंग प्रोवाइडेड टू हर. शी वांटेड फॉर हेल्प एंड दिस वाज अ गास्पिंग स्टेटमेंट व्हिच हैज बीन गिवन. देन व्हाट जब उसकी कंडीशन ठीक होना चालू हुई देन शी गिव्स अ स्टेटमेंट. काइंडली कंसीडर दैट स्टेटमेंट. देन मालोट आपने बोला कि हमारे नौकर को आपका नौकर था आपके ऑफिस का तो कोई दूसरा स्टाफ एग्जामिन नहीं हुआ. ये नौकर गायब थे. पुलिस को जब इन्वेस्टिगेशन दौरान ये नौकर गायब था इनका जो अभिषेक झारिया ही वाज नॉट अवेलेबल. देन ही वाज मेड अवेलेबल. इनको भेजा गया. व्हेन ही वाज मेड अवेलेबल ही कम्स ऑन विद द बेस्ट बिकॉज इनके ही स्टेटमेंट के अनुसार गर्ल रीचेस द ऑफिस बिफोर द एक्यूज रीचेस द ऑफिस. That is evident from his statement, Maloch. Abhishek ka statement, agar aap dekhen, I'll narrate, I'm reading this 164 statement of Abhishek. Main Dhanvantri Nagar mein Leela Group of Builders ke office mein kaam karta hoon. Dinak 16/6 ko roj ki subah 10 baje office khola, office safai ki, baitha raha. Fir dopahar 12-1 baje Vedika Thakur aayi, fir uske baad Priyansh aaya. Maine dono ko paani diya, fir kuch der baad usse chai lene gaya. Priyansh aur Vedika akele hi the. Jab main चाय लेकर वापस आया तो देखा प्रियांश और वेदिका आपस में लड़ झगड़ रहे हैं और लड़ते लड़ते प्रियांश ने वेदिका को गोली मार दी. आई पॉज ओवर हियर फॉर अ मोमेंट एंड कम डाउन टू द स्टेटमेंट ऑफ द मदर. मदर को उसने स्टेटमेंट दिया कि
डिसीज का स्टेटमेंट पढ़ी जो आप बोले थे वो ठीक होने लगी जब उसने क्या स्टेटमेंट हाँ सर है उसने बोला क्या बोला मैं रीड टू ऑन द डायरेक्ट डिक्लेरेशन डिसीज बिफोर द मजिस्ट्रेट यस ऑन 17/6/2023 मारो यस मैं प्रियांश विश्वकर्मा के ऑफिस धनमंत्री स्टेट है दिनांक 16/6/23 को 12:50 बजे गई थी वह मेरा दोस्त मैं अपनी मोटर मोबाइल बेचने गई थी मेरा मोबाइल बेच के मुझे पैसों की जरूरत थी मेरा मोबाइल अच्छे रेट में बेच दें मुझे पैसे की जरूरत थी मैंने फाइल खरीदी थी मुझे फाइल का पैसा देना था रसल चौक में सोनी की एक दुकान है उसका उसका बगल में जो उसे देना बकाया देना था पायल ने पायल मैंने मम्मी के लिए खरीदी थी प्रियांश विश्वकर्मा एक नौकर वहां उपस्थित था उसने मुझे पानी दिया वो बाहर चले गए वहीं पर एक पिस्टल रखा था सामने टेबल पर उसके नीचे पैर के साथ टटाकर रखा था लोड किया मैं वहां नहीं समझ पाई कि वह क्या कर रहा है मैंने मोबाइल चला रही थी तब मेरा ध्यान गया कि प्रियांश विश्वकर्मा मेरे पेट से पेट की ओर और गोली चला दी मैंने जोर से चिल्लाया कि तूने क्या कर दिया तत्काल मेरा पैर शून्य हो गया मुझे लगा कि पैर में गोली लग गई किंतु मेरे फेरे पेट पे लगी थी मैंने माँ को बुला दो उस समय प्रियांश ने दोनों मोबाइल ले लिए और कब अभी किसी से नहीं बुलाना है फिर मैंने उसका स्कॉर्पियो आई और अभिषेक और प्रियांश ने पकड़कर स्कॉर्पियो में लिटा दिया और स्मार्ट सिटी ले गए वहां पर एडमिट किया अस्पताल के नर्स ने कपड़ा उतारा इंजेक्शन लगाया वहां पर बुला दो मेरी माँ को बुला दो तो उसने प्रियांश ने कहा कि घबरा जाएगी पूजा को बुला देता हूँ उसके बाद मेरे से पूजा का मोबाइल नंबर लिया फिर पूजा आई रोने लगी मैंने पूछा सच सच बताओ क्या हुआ सीटी स्कैन करके पूजा और मैं प्रियांश के हॉस्पिटल गए थे मुझे पता नहीं था कौन सा हॉस्पिटल था पूजा ने बताया कि फिर हॉस्पिटल आ गए हैं स्मार्ट सिटी और डॉक्टर को पता नहीं उन्होंने क्या कहा अपने माँ बाप थे बुला लो तब FIR कराओ प्रियांश ने कहा कि पूजा को प्रियांश के पैर पड़े और कहा कि घर वालों को बुला दो उसे कुछ हो जाएगा दिस इज अगेंस्ट यू It's not against me. I'll just point out. Mallet, my kindly, what Mallet friend was arguing that from here to there we were taken. Mallet, my kindly have a statement. Look at one of the statements. He says that you pointed the. Sir, ये तीन statement हैं. Sir, सबसे पहले there are three dying declaration. One is 164. Another is the dying declaration. Another, all three would be termed as dying. And the first is the Yasin Alchi, which has also been signed by her, which I read out at the first occasion. I also refer to the 161 statement also, Mallet. Mallet, may just have a look at one of the statement. जो first जिसको बुला बुलाने के लिए और हमने उसको फोन करके बुलाया, वो मौसी उसकी. Why police officer did not register FIR? और एक और चीज़ sir important है. ये और एक और चीज़ इसे देख ले. अब अभिषेक झारिया यहीं से counter हो जाता है sir. जो आपने पढ़ा है, अभिषेक झारिया यहीं से गलत साबित हो जाता है कि ये कह रही लड़की कह रही है कि वो बाहर चला गया. He was not present. The statement, I'll just refer to. No, but she takes her name that he was a child. नहीं नहीं वो उस समय नहीं रहा वो खुद कह रही बाहर चला गया मालूम है just have a look at this. I'll just refer to that. At page. ये बात का dying declaration है that is corroborating with. Sir, the earlier. Sir, all the earlier or the versions of all the person is corroborating with the first instance that he never intended. I'll just refer to that part. First, I'll counter the statement given by Abhishek Jharia from the own dying declaration of the deceased. Page 106, my kindly be seen, sir. Ek gawah sabse pehle aapne kaha he is eyewitness to the incident. Now, if we believe this dying declaration, then this statement of Abhishek Jharia is entirely false, my lord. And Abhishek Jharia has also made a comment. He may not have intended that. But he was having knowledge that death could have been caused by. But he was not having because he had the stomach. He had this knowledge that this is not in a working condition. Then also why he took such a risk? Because to tha na when she asked it at the first instance. He may not have menstrua, but he was having knowledge that he was having pistol in his hand and he having the pistol in the hand, my lord. If I am knowing something that this is not in a working condition. Then the knowledge would not be there. Firing this. So he took the risk. But knowingly he took the risk. If I know the fact that this is not in a workable condition, Malo. You cannot play with the gun. Malo, it was just a toy which was lying over there because it was not in a working condition. It was not in a work. Malo, may just have two or three things I want to point out. Yes. सर ये चार गनशॉट चार शॉट फोर गनशॉट नहीं ओनली क्वेश्चन इज दिस इज ओनली यू टुक द रिस्क यू आर नोइंग दैट यू आर हैविंग अ मैं तीनों डाइंग डिक्लेरेशन और आपने नीचे भी नहीं किया उसके पेट की तरफ मार दिया पहला आप देख ले देहाती नालची मैंने पढ़ के बताया था नीचे
नीचे की तरफ था। वो तो उसने कह दिया है कि नीचे की तरफ है, बात के डायरेक्ट डिक्लेरेशन में तो कह रही है। वो तो सोफे पे बैठी हुई है। अब ये एक, अब सब मैं एक एक करके बता देता हूँ। अभिषेक झारिया को आपने कहा इज द आई विटनेस टू द इंसिडेंट, बट मैं जस्ट हैव अ लुक एट दिस डायरेक्ट डिक्लेरेशन विच माय लर्न्ड फ्रेंड रेड आउट। उन्होंने पढ़ा, मैंने मम्मी के लिए, प्रियांश विश्वकर्मा का एक नौकर वहां उपस्थित था, उसने मुझे पानी पानी दिया और बाहर चला गया। नाउ ही इज नॉट प्रेजेंट व्हेन द इंसिडेंट टेक प्लेस, दे इंट्रोड्यूस दिस मैन एज एन आई विटनेस टू द इंसिडेंट व्हिच इज कंप्लीटली फॉल्सिफाइड फ्रॉम दिस, आइदर वी बिलीव दिस और वी बिलीव दैट। वहीं पर एक बंदूक पिस्टल रखा था सामने टेबल पर, उसके नीचे पैर के पास, पैर के साथ सटाकर रखा एवं लोड किया। आ रही है सर की बात, सटाकर लोड किया। मैं नहीं समझ पाई, यहां भी पैर के साथ, got that line declaration, यहां भी पैर के पास ही बात आ रही है। सटाकर रखा और लोड किया। ऐसा नहीं है ना कि लड़की से चली है, चली तो आपसे ही है। नहीं नहीं, लड़की से मैं तो कह ही रहा हूँ सर कि दुबली I am there in custody. Charge sheet has been filed. What is the outcome of the trial? We know. Now, my lord, one more thing I wanted to point out. हमारे conduct पे बहुत बात कर रहे थे। आप page पूजा का बयान देख लें। Page 108. Load इसने किया। Just a moment. Yes. This is annexure A2. This part of annexure A2. Page is 112. फिर इसको थोड़ा सा आप देख लें। She is the person. She is the mousey of the disease who arrives first in time over there and explain everything. मैं अप्रोच पते पर रहती हूँ। My lord, got it? Yes, sir. मैं refer to this? Yes, yes. But Yes. मैं उपरोक्त पते पर रहती हूँ। बीएड की पढ़ाई लक्ष्मीबाई साहू कॉलेज में पढ़ाई पूरी की है। वेदिका ठाकुर मेरी बड़ी बहन की बेटी है जिसके बचपन से जानती हूँ। हम लोगों में आपस में साधारण बातचीत होती रहती है। वेदिका से मैंने प्रियांश विश्वकर्मा के बारे में सुना था, मैं उससे कभी मिली नहीं थी। दिनांक 16/6/2023 को दोपहर लगभग 3 बजे at 3 in the afternoon प्रियांश ने मुझे फ़ोन किया और बताया कि वेदिका की तबीयत खराब है, उसको उल्टियां हो रही हैं, यहाँ आ जाओ। मैंने बोला कि कहाँ पर है, तो उसने मुझे अस्पताल का नाम बताया। फिर मैंने कहा कि मेरे पास गाड़ी नहीं है। प्रियांश ने बोला कि मैं गाड़ी भेज रहा हूँ। फिर मैंने बोला ठीक है। फिर मुझे ठीक नहीं लगा कि मैंने उसी नंबर पर कॉल किया, वहाँ कहा कि वेदिका से बात करा दो, तो उसने मेरी बात वेदिका से कराई। वेदिका ने मुझे कहा कि पूजा तुम आ जाओ, फिर मैंने फ़ोन रख दिया। फिर मैंने फिर से कॉल किया तो किसी लड़की ने कॉल उठाया। मैंने बोला कि गाड़ी मत भेजो, मैं ऑटो से निकल जा रही हूँ, किसी की गाड़ी ले लूँगी। तो वो लड़की ने बोला कि गाड़ी ड्राइवर लेकर निकल गया है। फिर मैंने उससे पूछा कि आप कौन बोल रही, तो उसने बताई कि वह पायल बोल रही है। हियर अनदर गर्ल कम्स इनटू प्ले, मतलब पायल बोल रही हूँ। फिर मुझे गाड़ी के ड्राइवर का फ़ोन आया, मुझसे एड्रेस पूछा। मैंने उसे छोटा फुहारा के पास बताई, उसने बोला कि छोटा फुहारे के पास गाड़ी लेकर खड़ा है। फिर मैं वहाँ पर पहुँची, उनके साथ गाड़ी में बैठ गई, मुझे स्मार्ट सिटी अस्पताल पहुँचा दिया। फिर मैं स्मार्ट सिटी अस्पताल पहुँची तो रिसेप्शन के पास प्रियांश खड़ा था। वेदिका को स्ट्रेचर से लेकर आ रहे थे। वेदिका अस्पताल के कपड़ों में थी, उसके हाथ में ड्रिप लगाने वाली पट्टी लगी हुई थी। मैंने प्रियांश से पूछा कि क्या हो गया है। फिर मैंने वेदिका से पूछा कि क्या हो गया है, तो वेदिका ने मुझे कुछ नहीं बोला। फिर प्रियांश ने बोला कि एम्बुलेंस में बैठो, मैं बताता हूँ। जब एम्बुलेंस में बैठ गई तो बार बार मैं पूछ रही थी क्या हो गया है,
मुझे लग रहा था कि यदि उल्टी हो रही तो अस्पताल में पहने हुए कपड़े में क्यों पहनी है। फिर मैंने देखा कि वेदिका के दाहिनी तरफ खून लगा हुआ है, पार्ट ऑफ द बॉडी से। मैंने पूछा कि क्या हो गया, खून क्यों लगाया। प्रियांश ने कहा, रुको मैं अभी बताता हूँ। बहुत ज़्यादा पूछने लगी तो प्रियांश ने बोला कि इसको गोली लग गई है। प्रियांश ने बताया कि टेबल में खराब पिस्तल रखी थी, जिसे वेदिका ने चलाने के लिए हाथ में लेकर चलाने की कोशिश करी तो गोली चल गई और रिवर्स होकर लग गई। जैसे मैंने सुना कि गोली गोली है तो मैं घबरा गई। नाउ दिस राइट फ्रॉम 3 o'clock इमीडिएटली आई गिव द इन्फॉर्मेशन व्हाट दे आर ट्राइंग टू से कि नो आई वाज ट्राइंग टू मैनिपुलेट एवरीथिंग। नाउ ऑल दीज थ्री स्टेटमेंट्स हैव बीन रिकॉर्डेड ऑन 17। दैट इज इंपॉर्टेंट मतलब द स्टेटमेंट दैट द डाइंग डिक्लेरेशन विद दे रेड आउट द फर्स्ट द्याति नालची एंड द 161 स्टेटमेंट ऑल दीज थ्री आर हैव बीन रिकॉर्डेड ऑन 17 मालो। द फर्स्ट इन टाइम इज द द्याति नालची विच आई रेड आउट टू माई लॉर्ड विच क्लियरली गोज टू इंडिकेट वन ऑफ द क्वेश्चन इज रेलिवेंट which my lord, why I was with a gun, why I loaded it. That is of course a question, my lord, because I was having that gun. It was not in a workable condition. When she asked me why it is kept, I said it is not in a working condition. And I was trying to show that. That is the simple explanation. Abhishek Jharia's statement, according to Vedika Thakur, her dying declaration, he was not present at that point of time. They have projected him as an eyewitness whose statements have been recorded on 14-7, my lord. Question is, you loaded and you fired. That's all. That is of course there, my lord. I was just that you are having. No, I was just trying to show. जब हम ये कह रहे हैं कि ये चल नहीं रही तो हम उसको दिखा रहे थे कि ये चल नहीं रही. That is all what we are saying. There is nothing to laugh about. No, no, sir. There is nothing to laugh. Don't say that, please. What I said was the explanation which came over there that I am showing a gun to someone. Sir, मारने की बात कहीं भी नहीं कही है कि उसने मारा. ये उसने कहीं नहीं कहा। You may not have intention to kill her. Now, sir, 302 may not be there. Sir, maybe. But you took the risk. You fired at her. Loaded the gun. I loaded the gun. That's it. Sir, लेकिन मारने की बात कहीं पूरे केस में कहीं मारने की बात नहीं है। सर, मैं एक बार देहाती नालची आप फिर से जरा सा देख लें। देहाती नालची को आप देख लें सर। पीछे Yes. घटना स्थल कहाँ है सर? हमारा ऑफिस है। सर, एक मिनट सर। वो तो ले घटना स्थल से और मेडिकल कॉलेज अस्पताल रोड के उस पार मेडिकल कॉलेज है। आप नक्शा देखें सर, ये सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल ना ले जाके इनको दुनिया भर में घुमाते रहे। ये देखें सर आप मैप पे, सिर्फ रोड के उस पार, रोड के उस पार मेडिकल कॉलेज की बाउंड्री। ये सामने इनका ऑफिस है, एसएस कंचन कलेक्शन दुकान, उसके ऊपर इनका ऑफिस है और सामने मेडिकल की बाउंड्री। ये रोड है सर बीच की, धनवंतरी नगर परवा रोड और सामने मेडिकल। सर, दिस इज समथिंग एज माय लॉर्ड एट इंस्पेक्शन सेड कि दीज आर नेचुरल प्रोसेस, अ पर्सन ट्राइज टू सेव हिमसेल्फ, सो दिस इज नथिंग अनयूजुअल। इफ आई नो समवन, आई टेक अ पर्सन ओवर देयर हु इज रिक्वायर्ड सम कैजुअलिटी और समथिंग लाइक दैट, सो आई टेक दिस गर्ल ओवर देयर। फ्रॉम देयर फाइनली आई टेक हर टू अ वेरी गुड हॉस्पिटल, दैट इज मेट्रो हॉस्पिटल एंड शी इज बीइंग देयर। और माँ जो बयान दे रही है वो ये कह रही है 5 दिन बाद उसका ऑपरेशन करा गया। सो द हॉस्पिटल ऑल्सो इन्वॉल्व इन टू दैट, द पुलिस इज ऑल्सो इन्वॉल्व इन टू दैट। If you go by the statement what my learned friend is making, the police is involved, the hospital is involved, everyone is involved into that. And everyone wanted to save me. Sir, it is the question about the convenience. Say for example, I have some problem. I'll try to approach someone who's known to me. There's nothing wrong in that. When they say, you know, we can't handle, I'll go at some other place. So there's nothing wrong in that. Wrong would have been, I would have allowed her to die, sir, if my intention was that. मैं उसको क्यों कहीं लेके जाता, मैं क्यों अस्पताल तक लेके जाता, मेट्रो हॉस्पिटल क्यों लेके जाता, क्यों उसकी मौसी को बुलाता, क्यों उसके घर वालों को खबर करता। इफ आई रियली इंटेंडेड दैट शी इज रिक्वायर्ड टू डाई सर, आई वुड हैव फायर्ड अनदर शॉट। इट वाज दैट सिंपल एज एनीथिंग। हु स्टॉप मी ओवर देयर? नो वन कुड हैव स्टॉप मी बिकॉज आई नेवर इंटेंडेड दैट एक्ट। Your intentions are clear, you don't want to kill her, but I never wanted to kill her, sir. You are having knowledge that you are, sir, having it, gun it, in the it, hand it, and you it fired, may be, it may be, it. Sir, it may be an act for 304A, sir. It may be an act for 304A. 304A nahi banega. Sir, rash and negligent act can be there. It is culpable homicide. Sir, culpable homicide because, sir, agar humko zara bhi ye ummeed, agar humko usko ye tha ki, theek hai, humme knowledge thi, uske marne ki agar humme ummeed hoti, to hum use kyun kahin leke jaate? It is a rash and negligent act, I would say, sir. It would not be 3 and 4 2 or 3 and 4 1. If I really wanted to see, sir, ये बात ठीक है, चलो मेरे पास पिस्तल है, उससे गोली चल गई। अब अगर उसको मरना ही था तो ये नॉलेज तो नहीं थी। आई नेवर इंटेंडेड, दिस इज क्लियर। आई वुड हैव अलाउड हर टू डाई, आई वुड नॉट हैव टेकन हर टू 2 हॉस्पिटल एंड टू गेट MRI डन। मैं उसके परिवार वालों को नहीं बुलाता।
एंड आई नेवर हैड दिस नॉलेज, जब पहला स्टेटमेंट देखते आई नेवर हैड दिस नॉलेज दैट इट इज इन अ वर्केबल कंडीशन, वो लड़की खुद बोल रही है. एंड दिस इज एक्सटेंड टू 10 ईयर, सो दैट वुड बी विद इंटेंशन सर. अब देखें, whoever commits culpable homicide not amounting to murder shall be punished with imprisonment for life or imprisonment of either description for a term which may extend to 10 years and shall also be liable to fine if the act by which the death is caused is done with the intention of causing death. So I said maximum this would be a case, finally it would turn out to be a case for 304A. 304A तो कहीं से नहीं जाएगा सर, इसलिए 304A में इसलिए बोल रहा हूँ कि एक rash and negligent act है. You voluntarily took the risk of loading the gun, then you fired it also. Sir, under the circumstance, I was trying to show it is not working. अगर हम पहला बयान देखते हैं, you could have fired it in the air. सर, मैंने तो पैर की तरफ नीचे की तरफ करा था, मैंने पैर भी aim नहीं करे, नीचे की तरफ करा था सर. उसके बयान से ये बात आ रही है. Gradually it goes on improving. And who is there? Not lost FIR. Satish, is the investigation. क्या रैंक है इसका? SI. SI है. SI. नहीं ये तो प्रभारी थे. No, he was is the investigating officer बाद में. Sir, आने में आप इस चीज़ मेरा एक और निवेदन है सर कि वो जो एक जो कंप्लेंट so, हमने एक निवेदन हमारा भी कि जो कंप्लेंट अभिषेक झारिया ने दी है उसको भी बुलवा लिया जाए. वी हैव गिवन अ कंप्लेंट टू द एसपी सर, वी आल्सो हैव अ कॉपी ऑफ दैट, वी कैन आल्सो प्रोड्यूस इट, दैट मे काइंडली बी कॉल्ड फॉर सर, दैट मे आल्सो बी लुक्ड इनटू इफ द कंडक्ट ऑफ द पुलिस इज देयर. अभिषेक झारिया बीइंग मैनिपुलेटेड नाउ, मतलब हु इज ही? He is the employee of the accused. Now, if he is manipulated, every manipulation is being done by me, my lord. It's very on the police on the one hand is saying, I immediately went away. I ran away from Metro Hospital. If this is the stand of the police, how I am manipulating the situations? Abhishek Jharia's statement has been recorded. Who makes a complaint to the police? He forcefully his statements have been got recorded. उसको उसके ब्रदर को थाने में ले जाके बैठा के रखा था कि ऐसा बयान दो. वन कैन अंडरस्टैंड इज 160 बट व्हाट अबाउट 164 स्टेटमेंट? नहीं, खड़ा हो रहा था, कहां से आ गया? किसका? दिस मस्ट हैव डन बाय पुलिस. यस, दिस हैज बीन डन बाय द पुलिस. द गर्ल इज नॉट सेइंग दिस. व्हाई फैक्ट्स आर बीइंग ट्विस्टेड? जैसे हैं वैसे आप लोग क्यों नहीं लिखते हो? स्टेटमेंट ऑफ द आई विटनेस माय लॉर्ड. कहाँ से आ गया? तीन तीन जगह डिसीज खुद बोल रही है कि साहब वो सर मेरा निवेदन बोली चल गई गलत. सर सीएसपी पहली बार जो सीएसपी उसके डाइंग डिक्लेरेशन के पहले बोल रही है, कहीं नहीं बोलती गलती से गोली चल. सर वो सीएस सर आप उस सीडी को भी देख लीजिए, हमने लगाई पेन ड्राइव, आप उसको देख लीजिए. पूरे चालान में आपने मीडिया में किसका कट कॉपी पेस्ट है? नहीं नहीं, हमने कहीं कट कॉपी पेस्ट नहीं करा. एप्लीकेंट हैज फाइल फर्स्ट एप्लीकेशन ग्रांट ऑफ बेल पुलिस learned senior counsel appearing for applicant submitted that no case of murder under section 302 is made out against the applicant full stop. Deceased herself has given three statements which can be taken as dying declaration, in which it has been stated by her that gun was not functioning and it was loaded and it misfired, due to which she received injuries. It cannot be said that applicant was having any mens rea or intention to murder the deceased. It is further submitted that applicant took her to hospital for treatment and also informed all the relatives. Full stop. It was an accidental fire, and therefore offense will only be under section 304A of Indian Penal Code, which is punishable up to 2 years of imprisonment and fine. Full stop. No offense under section, neither offense under section 304 will be made out. In these circumstances, applicant be released on bail. Full stop. Learned senior counsel appearing for objector as well as government advocate appearing for state oppose the application for grant of bail. It is submitted that in statement given to police and also to executive magistrate by deceased, it has been stated that
applicant loaded the gun and he fired it, full stop. Gun was fired on the stomach, which hit on the which hit the girl on her underarm, and she received injuries. Bullet was stuck in her spine. She was taken to various hospitals. Report was not immediately given to police, and 4 bullet marks was found in the room, which suggests that applicant may have repeatedly fired on the victim. Further reliance is placed on the statement of one, kya naam hai Jharia ka? Abhishek Jharia, who has stated that there was some quarrel between the deceased and the applicant, and applicant had fired the gun on the deceased, full stop. Reliance is also placed in 164 statement of said person, full stop. It is submitted that applicant, after causing injury to the girl, did not took her to the hospital for long time, and in the evening she was taken to hospital. It is also argued that medical college was just 200 meters away from the place of incident, and applicant has taken the victim to an BDS doctor, कौन से डॉक्टर? BHMS was to a doctor who was BHMS and was not having facility and surgeon to treat the victim, full stop. In these circumstances, it cannot be said that offense is under section 304A and no offense under section 302 or 304 of Indian Penal Code is made out against the applicant. Heard the counsel for the parties, considering the facts and evidence available on record, it is clear that gun was not functioning, but applicant loaded the gun and took the risk of firing the gun on the stomach or near the feet of the deceased, which may have recoiled, or there may have been some jerk in the pistol which resulted in the injury under the armpit of the girl. From aforesaid incident, it is clear that applicant was having full knowledge that he was having a dangerous and lethal weapon in his hand. He loaded the weapon and also took the risk of firing that weapon towards the girl. It does not matter whether he pointed it on his head or some other portion of the body, but he voluntarily and with full knowledge took the risk of firing a lethal weapon towards the girl, which resulted in the injury, and act appears to be made out. The offense under section 304 appears to be made out against the applicant, which is punishable with life imprisonment or up to imprisonment up to 10 years. All right. Considering aforesaid facts and circumstances of the case, bail application filed by the applicant is dismissed. Superintendent or officer in charge of taking disciplinary action or legal action against the delinquent employee is directed to inquire into the fact that who was the officer who was present in the police station and refused to register the FIR due to misconduct of the applicant, contrary to various judgments which has been passed by the apex court, where it is the duty of police officer to immediately register an FIR on report of an cognizable offense. Did not register the offense immediately. Had the offense been registered immediately, life of an innocent person could have been saved. In such circumstances, superintendent of police /DIG/IG is directed to take action against the delinquent police officer who refused to register FIR at police station, and also directed to take action against all the hospitals who treated the girl without being informing police that offense has taken place, full stop. With the aforesaid directions, application is dismissed and disposed of. Malad, may I make two requests, Malad?
one, my lord, liberty may be granted after the examination of Abhishek Jadhav, my lord. And secondly, my lord, any observation made over here would not affect the merits of the case. Observation made by this court while passing this bail order will not affect the merits of the trial, and applicant will be at liberty to file repeat bail application after examination of Abhishek Jharia. Her mother statement is mother to material witness. Sir, material, sir, eyewitness तो कोई है ही नहीं उसमें सिवा अभिषेक जारिया के, बाकी material witness आ जाएंगे फिर तो सर वो तो सालों साल का क्या हुआ सर, आपने सब कुछ पहले कर लिया, आपने मौसी को पकड़ा, मौसी ने क्या बोला कि जब आई तो वेदिका ने कोई अभिषेक जारिया एंड एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हु रिकॉर्डेड एंड द मदर मदर की थी।